बंदर को रोज एक जानवर मारना पड़ता है क्योंकि सालों पहले बूढ़े भालू ने श्राप दिया था, अगर बंदर एक भी दिन जानवर ना मारता उसका मरना पक्का था। लेकिन आज बंदर के पास कोई जानवर नहीं बचा, जिससे बंदर बहुत परेशान था। परेशान बंदर जमीन में एक गड्ढा बनाता है, फिर उसमें बाज का एक बीज लगा देता है। अब बीज में पानी डालना बचा था। चालाक बंदर एक पेड़ के पास जाता है जिसमें ढेरों तेल से लबालब भरी बोतलें लटकी थी। बंदर उस पेड़ से बहुत सारी बोतल तोड़ता है और समेट कर इकट्ठा जमा कर लेता है। फिर उन बोतलों में भरा सारा तेल उसी गड्ढे में डाल देता है। जब बंदर दूसरे दिन आता है, पेड़ ढेरों बांझों से लदा था। चालाक बंदर बाजों को मारता है, फिर खाकर जान बचाने के साथ पेट भी भर लेता है।